Hello friends, welcome to Polex online learning program. Board's exams dates are declared and today we are going to discuss the most important topic for CBSE 2019 physics exam. You are already familiar that the physics paper that is of total 100 marks and out of that 30 are for practical and remaining 70 they are for your exams. And in 70 marks, 15 marks are for numericals and remaining 55 marks, they are for theory and derivations. Now, today we will discuss how to score 100% marks in your physics paper. And for that we have researched on 66 most important topic in your physics. So these 66 topics, they will help you to score 100% marks. We guarantee that if you revise properly and make assignment, make notes properly of 66 topics prepared by our team, then definitely we guarantee you that you can get 70 out of 70 marks. So what is the logic behind getting the 70 out of 70 marks? 15 marks are for numerical, maximum 15 marks ke numerical aapke paas aayenge aur wo 15 marks ke numerical purely NCERT based numerical hoga. So we recommend strongly न्यूमेरिकल आपको एनसीईआरटी से ही करना है. 15 मार्क्स के न्यूमेरिकल ही आपको न्यूमेरिकल बेसिकली एनसीईआरटी से ही हेल्प मिलेगी. उसके अलावा किसी भी रेफरेंस बुक की कोई आपको जरूरत नहीं पड़ेगी. उसके बाद 55 मार्क्स कैसे हासिल किए जाएं, तो उसमें हमने स्पेशल रिसर्च की है. उसमें 55 मार्क्स में थ्योरी एंड डेरिवेशन है. अब थ्योरी एंड डेरिवेशन में कैसे हम 55 आउट ऑफ 55 हासिल कर सकते हैं, सो वी हैव प्रिपेयर्ड some topics, so let us go for that. First, अगर हम electrostatic पे चलें, so हमारे पास ये 10 topic हैं. 10 topic पे हमने research की है कि CBSE इन 10 topic के बाहर नहीं जा पाएगी. किसी भी तरह का कोई भी paper का criticality level हो, इन 10 questions से बाहर electrostatic में हमारा examination नहीं जा पाएगा. So first question is Coulomb law in vector form. So Coulomb law in vector form और इसके numerical NCERT के numerical आपको करने हैं. इसके अलावा किसी दूसरी reference book या अलग से कोई भी book, कोई study material की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी. So आप directly NCERT के numerical की help लेके Coulomb law का conceptual question आपसे पूछा जा सकता है और numerical portion आपसे पूछा जा सकता है. Second is electric field intensity at axial line and equatorial line due to an electric dipole. So in this topic I have taken two questions, electric field due to axial line and electric field due to equatorial line. So this is my single topic covering two questions and keep in mind with NCERT numericals. Yahan se aapko NCERT ke numerical hi karne hai. Third question is torque acting on an electric dipole in an external uniform electric field. Very simple topic hai, aap easily kar sakte ho. You can go through your notes and do your practice. और प्रैक्टिस आपको रिटर्न में प्रैक्टिस करनी है. आपको हैंड मेमोरी ज्यादा यूज करनी है फिजिक्स में. फोर्थ क्वेश्चन इज इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ड्यू टू ए थिन यूनिफॉर्मली चार्ज्ड इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर और शीट. यहां से इस टॉपिक में भी हमने दो क्वेश्चन को कवर किया है कि सीबीएसई इन दो क्वेश्चन से बाहर नहीं जा पाएगी. सो आइदर द क्वेश्चन विल फ्रॉम वायर और द क्वेश्चन विल फ्रॉम शीट. सिमिलरली अगर कोई न्यूमेरिकल आता है सो एनसीईआरटी बेस्ड न्यूमेरिकल होगा. डायरेक्टली आपको एनसीईआरटी की बुक से ही करना है. क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट ए पॉइंट ड्यू टू ए पॉइंट चार्ज. वेरी सिंपल टॉपिक एंड यू कैन डू फ्रॉम यूर नोट्स. देन सिक्स्थ इज पोटेंशियल एनर्जी ऑफ एन इलेक्ट्रिक डाइपोल इन अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड. अगेन इट्स ए वेरी सिंपल टॉपिक, यू कैन डू फ्रॉम यूर नोट्स एंड कीप इन माइंड इफ देर इज एनी एनसीईआरटी न्यूमेरिकल देन डू दैट न्यूमेरिकल. Capacitance of a parallel plate capacitor with or without a dielectric medium. So these are two questions, not a single question. So first is the capacitance of a parallel plate capacitor without a dielectric medium, means air is there. Parallel plate capacitor with the air in between them. And the second is when some dielectric medium is introduced between them, then find the capacity. Question number 8, energy stored in a capacitor. Very easy topic and you can get the NCERT numerical also. So, यहां से आपको कंसेप्चुअल क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है एनर्जी स्टोर्ड इन ए कैपेसिटर में और साथ में आपको एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल करने हैं. नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 9,
प्योरली थ्योरेटिकल क्वेश्चन, कंसेप्चुअल क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है. इक्विपोटेंशियल सर्फेसिस एंड इट्स प्रॉपर्टीज, यहाँ से कोई न्यूमेरिकल नहीं जनरेट होने के चांसेस इतने ज़्यादा नहीं है, खासकर सीबीएसई बोर्ड एग्जाम में. देन क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 10 इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक, और यू कैन कॉल दिस इज द बैकबोन ऑफ द इलेक्ट्रोस्टैटिक. सो गॉस थ्योरम के बेस्ड प्रीवियस ईयर में सीबीएसई में काफी टाइम क्वेश्चन पूछा जा चुका है. सो बी केयरफुल वाइल डीलिंग विद द टॉपिक रिलेटेड टू द गॉस थ्योरम. सो यहाँ पे हमने एक थोड़ा हिंट दिया है, यूजिंग गॉस थ्योरम शो मैथमेटिकली फॉर एनी पॉइंट आउटसाइड द शेल द फील्ड ड्यू टू ए यूनिफॉर्मली चार्ज स्फेरिकल शेल इज सेम एज द एंटायर चार्ज ऑन द शेल इज कंसेंट्रेटेड एट द सेंटर. मैनी टाइम दिस क्वेश्चन इज आस्क्ड इन द सीबीएसई एग्जामिनेशन. यू कैन सी द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, मैनी टाइम इट इज asked and we have shown this in red color. So very important, and this is the backbone of electrostatic. So 10 questions are there in the electrostatic. Now we go to the current electricity. So we have researched on these 5 questions. The first is the drift velocity of an electron and its derivation. आपको पूछा जा सकता है derive I is equal to NAEVD, और कुछ manipulation करके इन parameters में भी question पूछा जा सकता है. यहाँ से आपको numerical भी generate हो सकता है और काफी सारे conceptual question यहाँ पे बन सकते हैं. Second is Kirchhoff law and its numerical. Numerical means आपको NCRT के numerical ही करने हैं. Kirchhoff law के based conceptual question भी बन सकता है, numerical already NCRT के numerical आपको करने हैं. Meter bridge principle and working. Then फोर्थ क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जहां से आपको कंसेप्चुअल क्वेश्चन, जहां से आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन, काफी वैरायटी ऑफ क्वेश्चन यू विल फाइंड फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 4 इन करंट इलेक्ट्रिसिटी. यूज ऑफ पोटेंशियोमीटर टू कैलकुलेट इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ ए सेल. पोटेंशियोमीटर इज अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक. सो यू कैन कॉल द बैकबोन ऑफ करंट इलेक्ट्रिसिटी इज पोटेंशियोमीटर. सो पोटेंशियोमीटर के बेस्ड आपसे इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ ए सेल का क्वेश्चन पूछा जा सकता है. वो कंसेप्चुअल फॉर्म में भी हो सकता है, वो न्यूमेरिकल फॉर्म में भी हो सकता है. So be careful while studying potentiometer. Use a potentiometer in calibration of ammeter and voltmeter. This is the application of potentiometer, how the potentiometer is used in the calibration of ammeter and voltmeter. So ये आपका एक application related question है potentiometer का. So total 5 question हमने prepare किए हैं current electricity से. Now let us go for magnetic effect of current. So total we have 11 question. यहाँ पे question की कुछ लेंथ ऑफ क्वेश्चन ज्यादा हैं और 11 क्वेश्चन हमने यहाँ पे तैयार किए हैं. सो फर्स्ट क्वेश्चन इज फोर्स ऑन ए करंट कैरिंग वायर इन ए यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड. यहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं. साइक्लोट्रॉन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. इट्स प्रिंसिपल इज इट्स कंस्ट्रक्शन, इट्स वर्किंग, और इसके न्यूमेरिकल भी आपसे पूछे जा सकते हैं. एनसीईआरटी बेस्ड न्यूमेरिकल आपको करने हैं. बायट-सेवर्ट लॉ और इसकी एप्लीकेशन के ऊपर आपने ध्यान देना है. मैग्नेटिक इफेक्ट एट एनी पॉइंट ऑन द एक्सिस ऑफ ए करंट कैरिंग लूप और कोयल. देन एम्पियर सर्कुलर लॉ. देन मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी इनसाइड ए स्ट्रेट इनफाइनेटली लॉन्ग सोलेनोइड. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी इनसाइड ए लॉन्ग स्ट्रेट इनफाइनेटली सोलेनोइड. यहां से आपको न्यूमेरिकल एनसीईआरटी बेस्ड न्यूमेरिकल पे ध्यान देना है. ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. टॉर्क ऑन ए मैग्नेटिक डाइपोल इन एन एक्सटर्नल फील्ड. अगेन इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको न्यूमेरिकल करने हैं, एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल का ध्यान रखना है. वर्क डन इन रोटेटिंग ए मैग्नेटिक डाइपोल इन एन एक्सटर्नल यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड. अगेन इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. सो क्वेश्चन नंबर 6, 7 एंड 8. सो दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. कंसेप्चुअल क्वेश्चन बन सकता है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन बन सकता है, एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल आपको सारे करने हैं. देन अर्थ मैग्नेटिक एलिमेंट्स. देर आर 3 अर्थ मैग्नेटिक एलिमेंट, मैग्नेटिक डेक्लिनेशन, मैग्नेटिक इंक्लिनेशन, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ अर्थ मैग्नेटिक फील्ड. सो बहुत सिंपल टॉपिक है, ध्यान से आपको करना है. देन क्वेश्चन नंबर 10, रिलेशन बिटवीन रिलेटिव मैग्नेटिक परमेबिलिटी म्यू आर एंड मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी. और आपको पूछा जा सकता है ड्राइव द रिलेशन बिटवीन जाई एम इज इक्वल टू म्यू आर माइनस 1. यहां से आपको डेरिवेशन और कुछ कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं. देन फाइनल क्वेश्चन इज प्रॉपर्टीज ऑफ डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक एंड फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स. ये थ्योरेटिकल पोर्शन है आपके पास, पर इसमें आपसे कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछा जा सकता है. हाउ द डायमैग्नेटिक मटेरियल्स, द प्रॉपर्टीज ऑफ डायमैग्नेटिक मटेरियल्स वेरी विद टेम्परेचर. सिमिलरली द प्रॉपर्टीज ऑफ पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स, हाउ दे वेरी विद टेम्परेचर. प्रॉपर्टीज ऑफ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स, हाउ दे वेरी विद टेम्परेचर. उनका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन और ग्राफिकल वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर एंड हाउ द टेम्परेचर अफेक्ट द प्रॉपर्टीज ऑफ डाया, पैरा एंड फेरो. यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कैसे
पैरा से फैरो कन्वर्ट हो सकता है एंड फैरो से पैरा कन्वर्ट हो सकता है और डाया टू पैरा और पैरा टू डाया. सो इंटर कन्वर्जन ऑफ वन टाइप ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल टू द अदर टाइप ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है. इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में हमने 5 टॉपिक रखे हैं. द फर्स्ट इज फैराडे लॉज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, देन मोशनल ईएमएफ डेरिवेशन विद एनसीईआरटी न्यूमेरिकल. क्वेश्चन नंबर 2 मैं रेकमेंड करूंगा कि ये क्वेश्चन नंबर 2 पे आपको बहुत ध्यान से करना है, इसको एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल यहां आपको करने हैं. एडी करंट एंड इट्स एप्लीकेशन, अगेन इट्स ए वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. क्वेश्चन नंबर 4 सेल्फ इंडक्टेंस एंड म्यूचुअल इंडक्टेंस. इन दिस टॉपिक आई हैव टेकन 2 डिफरेंट क्वेश्चंस. सो यहां से आपको इन क्वेश्चन के न्यूमेरिकल भी आ सकते हैं, एनसीईआरटी बेस्ड आपको न्यूमेरिकल करने हैं. एनर्जी स्टोर्ड इन एन इंडक्टर, सो ऑलरेडी यू आर फैमिलियर दैट मैग्नेटिक एनर्जी स्टोर्ड इन एन इंडक्टर. सो यहां से आपको कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछा जा सकता है. देन नेक्स्ट वी गो टू द अल्टरनेटिंग करंट. यहां पे 7 क्वेश्चन हमने प्रिपेयर किए हैं, 7 टॉपिक सॉरी हमने प्रिपेयर किए हैं. टॉपिक का मतलब क्या हुआ, एक टॉपिक से काफी सारे क्वेश्चन बन सकते हैं. सो टॉपिक डज नॉट मीन ए क्वेश्चन, सो मेनी क्वेश्चन दे कैन बी आस्क्ड, दे कैन बी जनरेटेड फ्रॉम ए सिंगल टॉपिक. सो रिलेशन बिटवीन आरएमएस वैल्यू एंड पीक वैल्यू ऑफ एसी. सो यहां पे स्टूडेंट आपको ध्यान रखना है, आरएमएस वैल्यू रूट मीन स्क्वायर वैल्यू को इफेक्टिव वैल्यू भी बोलते हैं और इसको वर्चुअल वैल्यू भी बोलते हैं. सो यहां से क्वेश्चन बन सकता है रिलेशन बिटवीन इफेक्टिव वैल्यू एंड पीक वैल्यू ऑफ एसी, और आपसे पूछा जा सकता है रिलेशन बिटवीन वर्चुअल वैल्यू एंड पीक वैल्यू ऑफ एसी. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. सो इसका स्ट्रक्चर कुछ भी हो, स्टेटमेंट कैसी भी हो, आपको ध्यान रखना है. और यहां से आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बन सकते हैं, सो बी केयरफुल और सोल्व द एनसीईआरटी न्यूमेरिकल्स. डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर इंपीडेंस एंड फेज डिफरेंस इन ए सीरीज एलसीआर सर्किट. अगेन सीरीज एलसीआर सर्किट दे आर द बैकबोन ऑफ अल्टरनेटिंग करंट, सो बी केयरफुल वाइल डीलिंग विद दीज एंड स्पेशली बी केयरफुल while doing the phasor diagram, while studying the phasor diagram of LCR circuits. The next is the resonant condition in a series LCR circuit and calculate its resonant frequency. Yahan se conceptual question ban sakte hain, numerical question bhi ban sakte hain. Next is find Q factor of a series resonating circuit. Q factor means quality factor, graphical question yahan se pucha ja sakta hai. Derive an expression for average power in a series LCR circuit. Yahan se is question se आई विल रेकमेंड कि आपको एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल करने हैं, यहां से काफी चांसेस हैं एक न्यूमेरिकल जनरेट होने के. एक्सप्रेशन फॉर एवरेज पावर इन ए सीरीज एलसीआर सर्किट एंड इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स आल्सो, देन अगेन यहां से आपको न्यूमेरिकल कॉम्पिटिशन में काफी न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं. एसी जनरेटर प्रिंसिपल कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग, अगेन इट्स ए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वेरी सिंपल क्वेश्चन ऑल्सो. ट्रांसफर अगेन the second most important topic of alternating current, it is the transformer. So transformer theory आपको ध्यान से करनी है, its working and energy losses. यहाँ पे transformer ratio के question पहले पूछे गए हैं CBSE में, so आपको ध्यान रखना है. NCERT के numerical करने हैं transformer ratio के, energy losses के बारे में कई बार पूछा गया है. So be careful while studying transformer theory, working and energy losses and do the NCERT numericals. Next is electromagnetic wave, very small topic. Here we have derivation of displacement current, properties of electromagnetic waves, method of production and application of electromagnetic waves. So यहाँ पे हमारे पास थोड़ा free hand है, थोड़ा एक liberty है कि हमारे पास 3 question ही यहाँ से बनते हैं और इन 3 questions का आपने ध्यान से करना है. ज़्यादातर ये theoretical portion ही हमारे पास रहेगा. Then रे ऑप्टिक्स पे चलते हैं. रे ऑप्टिक्स में हमने 5 क्वेश्चन तैयार किए हैं, अदरवाइज यू नो दैट रे ऑप्टिक्स इज ए वेरी वास्ट वास्ट पार्ट ऑफ फिजिक्स. सो यहां हमने 5 टॉपिक रखे हैं. टॉपिक डज नॉट मीन ए क्वेश्चन, एक सिंगल टॉपिक से काफी सारे क्वेश्चन जनरेट किए जा सकते हैं. सो फर्स्ट टॉपिक इज टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, इट्स एप्लीकेशन एंड एनसीईआरटी बेस्ड न्यूमेरिकल आपको करने हैं. सेकेंड इज सेकेंड क्वेश्चन को आपने ध्यान से करना है, रिफ्रैक्शन थ्रू ए ग्लास प्रिज्म एंड कैलकुलेशन ऑफ एंगल ऑफ डेविएशन, कैलकुलेशन ऑफ डिस्पर्सिव पावर, कैलकुलेशन ऑफ एंगुलर डिस्पर्सन. सो इन टॉपिक नंबर 2 आई हैव टेकन 3 डिफरेंट क्वेश्चंस. इन 3 डिफरेंट क्वेश्चंस का डेरिवेशन आपसे पूछा जा सकता है और एनसीईआरटी बेस्ड न्यूमेरिकल आपसे पूछा जा सकता है. देन रिफ्रैक्शन थ्रू स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सर्फेसिज, वी हैव 2 टाइप्स ऑफ स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सर्फेसिज, आइदर कॉन्वेक्स और कनकेव. सो यहां से भी आपको डेरिवेशन पूछा जा सकता है और एनसीईआरटी बेस्ड न्यूमेरिकल आपसे पूछा जा सकता है. देन कंपाउंड माइक्रोस्कोप एंड देन एस्ट्रोनॉमिकल
टेलीस्कोप, ये दो क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है. सो टोटल 5 क्वेश्चन, इसमें से आप कुछ भी नहीं छोड़ सकते. सो 100% आपको ये 5 क्वेश्चन 5 टॉपिक को करना है, और इनमें से काफी सारी वैरायटी ऑफ क्वेश्चन बन सकते हैं. नेक्स्ट इज वे ऑप्टिक्स. वे ऑप्टिक्स में हमने 4 टॉपिक को चूज किया है. कंडीशन फॉर कंस्ट्रक्टिव एंड डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस इन यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, दोनों कंडीशन का डेरिवेशन और दोनों कंडीशन का एप्लीकेशन आपसे पूछा जा सकता है. Then expression for fringe width in young double slit experiment and NCRT based numerical. Then law of malus and NCRT numericals, Brewster law and NCRT numericals. So यहाँ पे एक जो चीज देखने को मिलती है कि हर टॉपिक से numerical बन सकते हैं. So wave optics में आपको हर एक टॉपिक को ध्यान में रख के चलना है और ऐसा करना है कि आप numerical कर पाओ. Dual nature of matter and radiation में हमने दो टॉपिक को चूज किया है, Einstein photoelectric equation एंड डेरिवेशन ऑफ डी ब्रोगली रिलेशन. एटम एंड न्यूक्लियाई, एक्सप्रेशन फॉर रेडियस एंड वेलोसिटी इन हाइड्रोजन लाइक एटम्स और इन द हाइड्रोजन एटम. हाइड्रोजन लाइक एटम कोई भी हो या हाइड्रोजन एटम हो, आपको सेम डेरिवेशन करनी है, सेम आपका थ्योरी रहेगा, सेम पोस्टुलेट यूज करके ही आपको अपना थ्योरी और डेरिवेशन और न्यूमेरिकल करने हैं. देन बोहर मॉडल एंड एनर्जी लेवल्स. एनर्जी लेवल्स को अपने ध्यान से करना है. लॉ ऑफ रेडियो एक्टिव डीके, यहां से आपको न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन बन सकता है. रिलेशन बिटवीन मीन लाइफ एंड डीके कॉन्स्टेंट, यहां से भी न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन बन सकता है. अगेन आई रिपीट, यू हैव टू डू ओनली द न्यूमेरिकल फ्रॉम द एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक, नॉट फ्रॉम एनी अदर रेफरेंस बुक. देन मास डिफेक्ट एंड बाइंडिंग एनर्जी, अगेन डेरिवेशन यहां पे इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपसे डायरेक्टली कंसेप्चुअल क्वेश्चन या एनसीईआरटी बेस्ड न्यूमेरिकल पूछा जा सकता है. रिलेशन बिटवीन हाफ लाइफ एंड डीके कॉन्स्टेंट, यहां से भी एक न्यूमेरिकल जनरेट होने के चांसेस हैं, और इन दोनों में रिलेशन का डेरिवेशन आपसे पूछा जा सकता है. देन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में हमने 5 टॉपिक को चूज किया है. द फर्स्ट इज डायोड एज ए रेक्टिफायर, इसमें दोनों रेक्टिफायर को हमने चूज किया है, हाफ वे रेक्टिफायर, फुल वे रेक्टिफायर. ब्रिज रेक्टिफायर हमें इसमें नहीं करना है. सो हाफ वे रेक्टिफायर की रेक्टिफिकेशन एफिशिएंसी पूछी जा सकती है, उसका वेव फॉर्म के बारे में पूछा जा सकता है, सर्किट डायग्राम्स, इन सबको ध्यान में रख के चलना है. इवन आपसे न्यूमेरिकल भी पूछे जा सकते हैं, रेक्टिफिकेशन के न्यूमेरिकल आपसे पूछे जा सकते हैं. टॉपिक नंबर 2, और टॉपिक नंबर 2 में हमने तीन डिफरेंट टॉपिक को चूज किया है, जीनर डायोड, लाइट एमिटिंग डायोड, फोटो डायोड. सो जीनर डायोड का वर्किंग, हाउ द जीनर डायोड दैट एक्ट एज ए वोल्टेज रेगुलेटर, और इसके एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल आपने करने हैं. लाइट एमिटिंग डायोड, कौन से मटेरियल लाइट एमिटिंग डायोड के लिए चूज होते हैं. एलिमेंटल सेमीकंडक्टर मटेरियल क्यों चूज नहीं होते, कंपाउंड सेमीकंडक्टर मटेरियल यहां पे चूज करते हैं. सो इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, और आपसे पूछा जा सकता है कि व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन द फोटो करंट एंड द फोटोन फ्लक्स. फोटो डायोड के बारे में आपसे पूछा जा सकता है, काफी कंसेप्चुअल क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं, और एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल अपने करने हैं. इनपुट आउटपुट करेक्टरिस्टिक ऑफ ए कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर, ट्रांजिस्टर एज ए कॉमन एमिटर एम्पलीफायर, लॉजिक गेट विद देयर वेव फॉर्म्स. वेव फॉर्म आपको गिवन हो सकती है, लॉजिक गेट की कोई भी गेट आपको गिवन हो सकता है, उसकी वेव फॉर्म गिवन हो सकती है, और आपको बताना है कि कौन सा लॉजिक गेट है ये. उसके बाद आपको ट्रूथ टेबल के बारे में स्ट्रॉन्ग कमांड होनी चाहिए. देन नेक्स्ट इज कम्युनिकेशन सिस्टम, ब्लॉक डायग्राम ऑफ कम्युनिकेशन सिस्टम. द सेकेंड क्वेश्चन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यू कैन कॉल इट इज द बैकबोन ऑफ द कम्युनिकेशन सिस्टम, विच इज द एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन एंड नीड फॉर मॉड्यूलेशन. ये काफी टाइम सीबीएसई में क्वेश्चन पूछा जा चुका है. देन मॉड्यूलेशन इंडेक्स, तो यहां से कंसेप्चुअल क्वेश्चन, यहां से आपको डेरिवेशन पूछी जा सकती है, मॉड्यूलेशन इंडेक्स निकालना पूछा जा सकता है, और एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल काफी सारे बन सकते हैं. देन रिलेशन बिटवीन हाइट ऑफ द एंटीना एंड इट्स रेंज, यहां से भी आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा जा सकता है. सो डियर स्टूडेंट्स, वी आर होपिंग दैट यू विल गेट गुड मार्क्स, और योर टारगेट दैट विल बी ऑफ अचीविंग 100% मार्क्स इन योर 12th बोर्ड्स एग्जामिनेशन. सो 66 टॉपिक मैंने आपके साथ शेयर किए, 66 टॉपिक्स में से मोर देन 200 क्वेश्चन यू कैन जनरेट. सो आई अश्योर यू एंड आई गारंटी यू दैट इवन नो एग्जामिनर कैन गो बियॉन्ड दी 66 टॉपिक्स. सो बी केयरफुल एंड डू कंसंट्रेट, डू फोकस एंड रिपीट यूर नोट्स, रिवाइज यूर नोट्स, एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर यूर फाइनल बोर्ड एग्जामिनेशन. थैंक्स.